नमस्कार, मैं मधु। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे। कुदरत में बहुत से मौसम होते हैं, जैसे कभी गर्मी होती है, कभी सर्दी, कभी पतझड़ का मौसम होता है। मौसम के बदलने से हमें कफ या कोल्ड हो जाता है। इसका हमें इलाज जल्दी ही करना चाहिए, नहीं तो साइनस हो जाता है। कफ और कोल्ड में नाक से पानी व आंखों से पानी आने लगता है, जो कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। गले से भी बलगम आने लगती है और हमारा इम्यूनिटी सिस्टम भी कमज़ोर हो जाता है, जिसका हमें ख्याल करना चाहिए। कोल्ड और कफ क्यों हो जाता है, आइए इसके बारे में जानें। पहला है, एसी से हम एकदम बाहर या अंदर जाते या आते हैं तो उससे भी कफ या कोल्ड हो जाता है, क्योंकि उससे सर्द गर्म हो जाता है। तो हमें चाहिए कि हम अगर एसी में बैठे हैं तो हमें अगर बाहर जाना है तो थोड़ी देर पहले हम एसी बंद कर दें, जिससे हमें अगर बाहर जाएं तो कोई ज़्यादा फर्क ना पड़े। और हम जैसे तेज पंखे के नीचे बैठते हैं और सोते हैं, उससे भी कफ या कोल्ड बनने की संभावना होती है। तो हमें चाहिए कि हमें पंखा धीरे ही चलाएं। और दूसरा है, हमें उठ के एकदम ना नहाएं। पहले हम थोड़ा पानी पी लें या एक्सरसाइज करें, उसके बाद ही नहाने जाएं तो काफ़ी अच्छा रहेगा। उससे कफ या कोल्ड बनने की संभावना नहीं होती। और गीले बालों से भी हम बाहर ना आए, बालों को भी हम पोंछें तो उससे भी काफ़ी फर्क पड़ेगा, क्योंकि उससे बाल हमारे सूखे होंगे तो कफ या कोल्ड बनने की संभावना नहीं रहेगी। और फ्रोज़न फूड अगर हमें खाने हैं तो हमें थोड़ी देर पहले उनको 1 घंटा पहले बाहर निकाल के रखें, जिससे वो रूम टेम्परेचर पे आ जाएं और वो हमें खाने में नुकसान न हो और उससे कफ या कोल्ड ना बने। और अगला है कॉन्स्टिपेशन। हमें कॉन्स्टिपेशन का भी हमें ख्याल रखना चाहिए, इससे भी कफ या कोल्ड होता है। तो हमें चाहिए कि फ्रूट खाएं, वेजिटेबल खाएं, जिससे कॉन्स्टिपेशन ना हो। और कुछ होम रेमेडी में आपको बताना चाहती हूँ, जैसे ड्राई जिंजर और तुलसी और काली मिर्च और पान का पत्ता, इनसे भी बहुत फर्क पड़ता है। जैसे आप एक पैन में 2 ग्लास पानी ले लीजिए, उसमें एक ड्राई जिंजर 1 चम्मच डालिए और तुलसी के 8-10 पत्ते डालिए और काली मिर्च के 8-10 दाने डालिए और 2 पान के पत्ते। इनको आप थोड़ी देर उबालें और उसके बाद छान लीजिए और उसके बाद आप इनको पिएंगे तो इससे काफ़ी फर्क पड़ेगा। और दूसरा है शहद और जिंजर जूस और हल्दी। तो शहद आप 1 चम्मच ले लीजिए और उसमें आधा चम्मच जिंजर जूस डालिए और पिंच भर उसमें हल्दी डालिए और इनको आप मिला लीजिए और इनका सेवन करने से काफ़ी फर्क पड़ेगा। और उसके बाद है गुड़, पिसा हुआ गुड़ ले लीजिए 2 चम्मच और उसमें सूखा हुआ अदरक 1 चम्मच और उसमें आधा चम्मच हल्दी। इसका आप एक लड्डू बना लीजिए, उसका आप सेवन करेंगे तो उससे भी बहुत फर्क पड़ेगा। और अगला है गार्गल करें। गार्गल करने से भी बहुत फर्क पड़ता है। आप गार्गल करें और 1 ग्लास पानी लें, उसमें आधा चम्मच नमक डालकर उसके गार्गल करें तो उससे भी बहुत फर्क पड़ेगा। और गर्म पानी पिए, सिप करके गर्म पानी पिए तो इससे भी बहुत फर्क पड़ेगा कोल्ड और कफ में। मौसम के अनुसार अपने आप को ढालें। वीडियो लाइक करें, शेयर करें। नमस्कार।